हाय गाइस, माय नेम इज़ सना एंड वेलकम और वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं करने वाली हूँ एक वन ब्रांड रिव्यू। यहाँ पर मैं एक ब्रांड के कुछ प्रोडक्ट्स के बारे में बात करूँगी जो मैंने ट्राई आउट किए हुए हैं। आई एम थिंकिंग ऑफ मेकिंग इट अ सीरीज़ क्योंकि देर आर सम ब्रांड्स जिनके काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स मैंने ट्राई किए हुए हैं। सो आई वॉज थिंकिंग ऑफ ब्रांड्स लाइक क्योर्स, ट्रिदम, प्योर बाय प्रियंका। सो लेट मी नो इफ़ यू वॉन्ट टू सी डेडिकेटेड वीडियोज़ अबाउट दीज ब्रांड्स, कॉमेंट डाउन बिलो एंड आई विल बी हैप्पी टू मेक वीडियोज़ अबाउट them. The brand that I'm going to be talking about today is Ocean in a Drop. I have tried some of their products, so without any further ado, let's get started. So before we begin with the review, let us talk a little bit more about the brand. So Ocean in a Drop ki owner hai Beena and she is somebody who believes in crystal healing. Crystal healing ka matlab hai ki all of her products are infused with some or the other crystal. Wo aise mante hain, as actually bahut sare log aise mante hain ki crystals mein healing properties hoti hai. Individual crystals, alag alag crystals ki alag alag healing properties hoti hai, jaise ki rhodonite crystal alag ho gaya, dragon glass obsidian crystal alag ho gaya, rose क्वार्ट्स अलग हो गया। सो ये सारे अलग अलग क्रिस्टल्स में अलग अलग हीलिंग प्रॉपर्टीज़ हैं एंड व्हेन यू यूज़ प्रोडक्ट्स, व्हेन यू यूज़ क्रिस्टल्स दैट हैव दीज काइंड ऑफ प्रॉपर्टीज़ दैट विल हेल्प यू। सो ऑल ऑफ योर प्रोडक्ट्स हैव डिफरेंट डिफरेंट क्रिस्टल्स एंड दे हैव डिफरेंट हीलिंग प्रॉपर्टीज़। सो व्हेन यू यूज़ देम यू विल सी अ चेंज इन योर फिजिकल, इन योर इमोशनल, इन योर स्पिरिचुअल, मेंटल हेल्थ। सो दैट इज़ वॉट इज़ क्रिस्टल हीलिंग। ऑल्सो सम ऑफ द प्रोडक्ट्स दैट शी हैज़ आर दैट शी हैज़ सोप्स, दीज आर हैंडमेड soaps which are infused with crystals. She also has an Ubtan, she also has a cleansing balm, she has an argan oil, she also has body butters which are amazing, those are also infused with crystals. She also sells crystals alag se, individually bhi wo crystals sell karte hain. Jade rollers bhi hain unke website pe. I will leave a link to the website in the description box below, you can definitely check it out. Now let's talk about the products that I have. The first product that I tried out from this brand were the soaps, the handmade soaps. And I was very very intrigued क्योंकि मैंने ऐसे crystal वाली चीज़ें कभी try नहीं की थी। मैंने ये वाला जो soap है, जो dragon glass soap है which is with obsidian crystal, ये मैंने अपने एक MT में भी बताया था एंड उस वीडियो में भी बताया था मैंने that if you believe in crystal healing then definitely go for these because you will really enjoy it. And if you are somebody जो I personally believe that ये आपके माइंड सेट पर भी डिपेंड करता है। आई एम समबडी हु इज़ वेरी ओपन, लाइक मुझे मैं बहुत एक्सट्रीम नहीं हूँ कि मुझे बिलीव है भी या फिर नहीं भी, लाइक आई एम नॉट वेरी रिजिड लाइक दैट। आई वॉज लाइक ठीक है ट्राई करके देखते हैं। सो आई वेंट इन टू इट विद अ वेरी ओपन माइंड सेट। सो आई डोंट नो वेदर इट वॉज प्लेसिबो, वेदर द क्रिस्टल रियली वर्क फॉर मी, बट वैन आई डिड स्टार्ट यूजिंग दिस आई रियली थॉट दैट टू सम एक्सटेंट मेरा माइंड सेट भी चेंज हुआ है। आई वॉज नॉट thinking very negative after this. Like I said, I don't know whether it was placebo, whether it really really worked for me, but if you believe in crystal healing, if you think that you know you're on the fence ki try karke dekh sakte hain kaisa hota hai kaisa nahi, so then you can definitely check it out. As a soap, अगर मैं इसकी बात करूँ तो I really, really love these soaps. These are and plus I think that these are very good gifting options also. Like look at this, this is so beautiful, this is so pretty. ऐसे करके एक tin में आता है and this is how the soap looks. This is how the soap looks. I really, really like it and this smells amazing. So if you are somebody जो you know किसी को ऐसा कुछ हैंडमेड चीज़ें गिफ्ट करना चाहता है तो फिर आई थिंक दिस इज़ लाइक अ रियली गुड गिफ्टिंग ऑप्शन एज वेल। सो आई रियली इन्जॉय दीज सोप्स, दे डीपली क्लीन योर बॉडी, दे मॉइस्चराइज योर स्किन, बहुत स्किन ड्राई नहीं लगती है। आपको वेरियंट देखना पड़ेगा ऑब्वियसली, दिस वन वॉज अ चाकुल वेरियंट जो थोड़ी सी मेरी स्किन को ड्राई कर रहा था, बट इफ़ यू हैव ऑयली स्किन तो फिर आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। बाकी आपको वेरियंट भी देखना पड़ेगा। आप क्रिस्टल्स, अलग अलग क्रिस्टल की अलग अलग हीलिंग प्रॉपर्टीज़ होती है तो फिर आप वो भी चेकआउट कर सकते हैं। उनकी वेबसाइट पे उन्होंने पूरी डिटेल्स दी हुई है। लाइक आई सेड आई लीव अ लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो एंड यू कैन डेफिनेटली चेक इट आउट। ये आई थिंक 350 के रिटेल करते हैं, बट विच आई थिंक इज़ अ वेरी गुड प्राइस बिकॉज यू आर ऑल्सो गेटिंग अ क्रिस्टल इन साइड इट। सो इफ यू आर समबडी हु बिलीव्स इन क्रिस्टल हीलिंग तो फिर तो आपको ये बहुत अच्छा लगेगा। द नेक्स्ट थिंग दैट आई एम गोइंग टू बी टॉकिंग अबाउट इज द लावा रॉक क्लेंजिंग बाम। So this is the Lava Rock cleansing balm. This has dead sea mud in it and that is how it looks. ये थोड़ा देखने में इतना
वाव नहीं लगता है ऑब्वियसली बिकॉज इट इज़ डेड सी मड. द फर्स्ट टाइम आई यूज्ड इट, जब मैंने इसको एक्चुअली देखा था और थोड़ा सा अपने हाथ के ऊपर ऐसे मैंने सिर्फ टेक्सचर देखने के लिए ट्राई किया था, तो आई डिड नॉट थिंक दैट ये इतना अच्छे से काम करेगा. दिस इज़ अ मेकअप रिमूवर, इट्स अ क्लेंजिंग बाम. सो मैंने फुल फेस ऑफ मेकअप किया था, सो व्हेन आई स्टार्टेड यूजिंग दिस इट रिमूव्स द मेकअप वेरी वेल. जो जितना भी आपका मेकअप है पूरी तरीके से रिमूव कर देगा. एंड इसमें ना थोड़े से ऐसे छोटे छोटे से ना स्क्रबी काइंड ऑफ पार्टिकल्स हैं विच आर नॉट हार्श, सो वो आपकी स्किन को और ज़्यादा अच्छे से क्लीन करने में हेल्प करते हैं. सो आई रियली लाइक्ड दैट यू नो. एंड मैं जनरली मस्कारा या कुछ नहीं लगाती हूँ, बट आई हैड लिक्विड लिपस्टिक ऑन. वो मैक की जो रेट्रो मैट लिक्विड लिपस्टिक होती है, विच इज़ दैट लिपस्टिक इज़ क्वाइट स्टबन एंड दिस रिमूव्ड इट वेरी नाइसली. मतलब मुझे बहुत ज़्यादा हार्श नहीं होना पड़ा, बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं पड़ा. सो आई रियली लाइक्ड इट, दिस वर्क्स वेरी वेरी वेल. नाउ आई हैव यूज्ड अदर क्लेंजिंग बाम्स ऑल्सो, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इफ आई टेल यू अर्थ रिदम का भी क्लेंजिंग बाम मैंने यूज़ किया हुआ है. सॉरी, व्हेन आई यूज दैट क्लेंजिंग बाम आफ्टर दैट माई स्किन वॉज ऑल सॉफ्ट एंड सो ब्राइट एंड सो स्मूद. दिस क्लीन्ड माई फेस, इट मेड माई फेस ब्राइट, बट जो वैसा वाला इफेक्ट था जो दूसरे क्लेंजिंग बाम का इफेक्ट होता है वैसा इसमें नहीं था. इफ़ यू आर जस्ट लुकिंग फॉर समथिंग जो आपके मेकअप को रिमूव कर देगा देन दिस इज़ द परफेक्ट ऑप्शन. लेकिन वो जो एक वो वाला क्लेंजिंग बाम यूज़ करके मुझे जो वाव इफेक्ट आया था उसमें इसमें वो वाला इफेक्ट नहीं था. सो आई वुड से दैट दिस इज़ एन एवरेज प्रोडक्ट फॉर मी बिकॉज आई हैव ट्राइड बेटर. द नेक्स्ट प्रोडक्ट दैट आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट इज़ द उपटन. दिस इज़ द रोज एंड मिल्क उपटन. ये मैंने अपने टॉप 5 फेस मास्क में भी दिखाया था एंड आई एब्सोल्युटली लव दिस. आई रियली रियली लाइक दिस. इफ़ यू हैव टू ट्राई समथिंग फ्रॉम दिस ब्रांड आई थिंक सोप्स एंड उपटन, ये दोनों आपको डेफिनेटली ट्राई आउट करना चाहिए. बहुत ही अच्छा है ये उपटन. मेरी स्किन को ड्राई आउट नहीं किया, एकदम ब्यूटिफुली क्लीन किया. माई स्किन फेल्ट सो सॉफ्ट, सो नरिश्ड, सो ब्राइट. एंड जो हल्का हल्का ऐसे बम्प्स होता है, हल्का टेक्स्चर होता है स्किन पे, उसको भी इसने स्मूद कर दिया एकदम. एंड आई एब्सोल्युटली लव इट. दिस कैन ऑल्सो भी यूज एज अ क्लेंजर क्योंकि इसमें एक फोमिंग प्रॉपर्टी है. तो वैन जब आप डबल क्लेंज करते हैं, जैसे इसमें ना इंस्ट्रक्शंस में, क्लेंजिंग बाम में इंस्ट्रक्शंस में दिया हुआ है दैट यू कैन यूज दिस आफ्टर यूजिंग दिस फॉर अ डबल क्लेंज. बट आई वॉज वेरी स्केप्टिकल क्योंकि जनरली पाउडर क्लेंजर्स डबल क्लेंज में हेल्प नहीं करते हैं, बट दिस ऑल्सो हैज़ फोमिंग प्रॉपर्टी. सो ये माइल्ड फोम भी होता है विच रियली हेल्प टू क्लीन आफ्टर दिस. सो दिस इज़ अ वेरी गुड फर्स्ट क्लेंज या डबल क्लेंज ऑल्सो. द अदर प्रोडक्ट्स दैट शी हैज़ आर बॉडी बटर्स. आई हैव नॉट ट्राइड देयर बॉडी बटर्स क्योंकि जब मैंने इंस्टाग्राम पे देखा था तभी उनके बॉडी बटर्स का जो टेक्स्चर है वो बहुत अच्छा, रिच एंड नरिशिंग है. आई हैव लाइक नॉर्मल टू ऑयली स्किन ऑन माई बॉडी, सो आई डोंट रियली लाइक वेरी हैवी बॉडी बटर्स. बट इफ़ यू आर समबडी हु हैज़ ड्राई स्किन देन डेफिनेटली चेक दोज बॉडी बटर्स आउट, स्पेशली द टाइगर्स आउल वाला जो बॉडी बटर है. आई हैव हर्ड रेविंग रिव्यूज अबाउट इट. वो बहुत ही अच्छा है, आपकी स्किन को बहुत अच्छे से नरिश करेगा, बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज कर देगा. आई थिंक दैट इज़ अ रियली गुड प्रोडक्ट दैट यू कैन इन्वेस्ट इन, यू कैन चेक इट आउट. आई थिंक उनके मिनीज भी मिलते हैं, 4 का सेट है. आई एम नॉट श्योर वेदर इट इज़ अवेलेबल नाउ, लेकिन देर वॉज अ टाइम जब मैंने देखा था दैट शी हैड दैट काइंड ऑफ अ गिफ्टिंग ऑप्शन. 4 मिनीज का सेट था जो यू नो अलग अलग टाइप के बॉडी बटर्स. यू कैन डेफिनेटली चेक दैट आउट. द अदर प्रोडक्ट दैट आई रियली लाइक इज़ द आर्गन ऑयल. आई डोंट हैव इट बट द आर्गन ऑयल इज़ ऑल्सो अमेजिंग. वी ऑल नो आर्गन ऑयल कितना अच्छे से कितना अच्छा होता है, कितना बेनिफिशियल होता है. अलग अलग तरीके से आप उसको यूज़ कर सकते हैं. यू कैन यूज़ इट एज अ हेयर सीरम, यू कैन ऑल्सो use it on your skin directly to moisturize your skin. It can work as a facial oil, so I think that is also a really good product. So except for the cleansing balm, I think I've enjoyed everything. This is also not a bad product like I said, but I have tried better. That was all the products that I've tried from Ocean in a Drop. I have not tried their Gua Sha or their Jade Roller. So if you have tried anything else from the brand, then please do let me know in the comment section below. And if you want me to try any other brands, if you want me to make these kind of videos, then do let me know. Comment section mein bata dena ki aapko kaun se brand ka one brand review chahiye, then I will definitely try to use those products and make these kind of videos. And I will see you in the next video. Till then,
प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। बाय।